को कह ना सकत के अचल मूरत अनुभव प्रकाश अम तोज कहिजै कोट इंद्र इंद्रान शाह शाहान गणिजय त्रिभुवन महीप सोर नार असोर नेत नेत वाण तृण कहत तव सर्वनाम कथय कवन कर्म नाम बरनत सुमत जिता जियो पिंड सब तेरा तू अंतर जामी पुरख भगवान दासन दास कहे जान नानक जिहा तू कराए तिहा हों करी बखयान बेशुमार अथाह अगणत अतुल ज्यों बोलावो त्यों नानक दास बोले ज्यों बोलावो त्यों नानक दास बोले सतनाम धन वाहिगुरु साहिब जीओ श्लोक महला पहला भोल तन पै मन वसै हिकै पाधर हीड़ आत डाहपन दुख कणो तीने थाव प्रीड़ पोलतन पै मन वसै हिकै पादर हीड़ आत डाहपन दुख कणो तीने थाम प्रीड़ महला पहला मांदल बेद से बाजनो कणों तड़िए जोय नानक नाम संभाल तू बीजो अवर न कोय महला पहला सागर गुणी अथा किन हाथ हाला देखिए
ਵੱਡਾ ਵੇ ਪਰਵਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਪਾਰ ਪਵਾਂ ਮੰਜ ਭਰ ਦੁੱਖ ਬਦੁੱਖ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਬਿਨ ਕਿਸੈ ਨਾ ਲੱਥੀ ਭੁੱਖ ਪੌੜੀ ਜਿਨੀ ਅੰਦਰ ਭਾਲਿਆ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਹਾਵੈ ਜੋ ਇੱਛਣ ਸੋ ਪਾਏਂਦੇ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੈ ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਿਸ ਗੁਰ ਮਿਲੈ ਸੋ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਵੈ ਧਰਮ ਰਾਏ ਤਿਨਕਾ ਮਿਤ ਹੈ ਜਮ ਮਗ ਨਾ ਪਾਵੈ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੈ ਦਿਨ ਸਰਾਤ ਹਰ ਨਾਮ ਸਮਾਵੈ ਧਰਮ ਰਾਏ ਤਿਨਾ ਕਾ ਮਿਤ ਹੈ ਜਮ ਮਗ ਨਾ ਪਾਵੈ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੈ ਦਿਨ ਸਰਾਤ ਹਰ ਨਾਮ ਸਮਾਵੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਨਮਾਨਯੋਗ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਚਵਰ ਛਤਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਬਾਣੀ ਕੇ ਬੋਹਿਤ ਸਰਬ ਸਾਂਝੀ ਵਾਲਤਾ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀਕ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਮੁਕੱਦਸ ਗੋਦ ਅਤੇ ਜ਼ਾਹਰ ਪੀਰ ਜਗਤ ਗੁਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਅਤੇ ਦਲ ਭੰਜਨ ਗੁਰ ਸੂਰਮਾ ਬਟ ਜੋਧਾ ਬੋ ਪਰਉਪਕਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਹਾਨ ਪਵਿੱਤਰ ਇਤਿਹਾਸਕ ਸਥਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੁੱਗਰੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਖੇ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਵਡਭਾਗੇ ਹੋ ਜੋ ਪ੍ਰਾਤਹ ਕਾਲ ਨੀਂਦ ਆਲਸ ਆਦਿ ਦਾ ਤਿਆਗ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਬਾਕਾਇਦਾ ਮੌਸਮ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਕਿਆਂ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਆਸਾ ਕੀ ਵਾਰ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰਕੇ ਲਾਹੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਹਜ਼ੂਰ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਕਰਕੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਅਤੇ ਅਰਪਣ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਭੇਟਾਵਾਂ ਆਪਣੇ ਦਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਉਣ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭ ਮਨੋਭਾਵਨਾਵਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰਮਤਿ ਅਨੁਸਾਰ ਸੰਪੂਰਨ ਕਰਨ ਜੀ। ਨਾਚੀਜ ਸੇਵਾਦਾਰ ਦੀ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਐਸੀ ਜਾਤੀ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਹੈ। ਤੋ ਸਤਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰਾਮਤ ਅਤੇ ਆਪ ਸੰਗਤ ਦੀ ਅਸੀਸ ਨਾਲ ਜੋ ਇਸ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਬਚਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ ਵਿਚਾਰ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਨਿਰੰਤਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਉਸ ਅਧੀਨ ਸਤਸੰਗਤ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਮਾਰੂ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜੋ ਵਾਰ ਹੈ ਇਹਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਲਖਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ, ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਤੇ ਅਸੀਂ 10 ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 5 ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਠੀਕ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 4 ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਭਿਨੰਦਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰੂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਮਹਾਨ ਕੁਰਬਾਨੀ ਔਰ ਤਿਆਗ। ਤੋ ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸੀ ਵੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਕਥਾ ਨਿਰੰਤਰ 4 ਦਿਨ 22 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਔਰ 23, 24, 25, 26, 27, 28 ਅਗਲੇਰੇ 5 ਦਿਨ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾਏ। ਪਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਖਿਮਾ ਮੰਗਣਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਵਾਸਤੇ ਲੜੀਵਾਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 3 ਦਿਨ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ
और साका चमकौर साहब का वो जिहड़ा दृश्य है वह असी अपनी अखां सामने फिल्माण का यतन करांगे। फिर 23 तरीक तो छोटे साहबजादियां का आप जी लगातार कई दिन इतिहास सुनोगे। तो सत्संगत आओ, जो हुणे हुणे आप जी ने 3 श्लोक पहले पातशाह श्री गुरु नानक देव महाराज जी के उचारण किए हुए अते एक पौड़ी धन गुरु अमरदास महाराज जी की रचना तो उचारण की हुई बड़ी श्रद्धा शिद्दत और भावना नाल सरवण की है। तो सत्संगत आप जी तो आग्या लैके विचार शुरू करा। इस तो पहला आओ रोज़ाना की तरह रसना की पवित्रता अते मन की एकाग्रता वास्ते सारी संगत खेचल कृपा करो अते प्यार भिज इकट्ठे होके उचारण करो अते आखो जी सतनाम श्री। फिर कृपा करो आखो जी सतनाम श्री। हजूर गुरु नानक साहब महाराज सच्चे पातशाह आरंभ विच बख्शिश कर रहे ने श्लोक महला पहला। ये जो विचारधीन श्लोक है ये पहले पातशाह का उचारण किया हुआ है। भोल तन पै मन वसै हेकै पद रहीड़। थोड़े जे शब्द महंगे ने, मैं इन्हां दे सरल अर्थ ते भाव अर्थ आप जी दे चरणों विच रखा। भोल तन मैंने भोलापन, और पै दे अर्थ ने वाहगुरु का निर्मल अदब। दो गल्लां, एक भोलापन एक वाहगुरु का निर्मल अदब। ये है जीवन का सही रस्ता जो गुरु नानक साहब महाराज मार्गदर्शन कर रहे हैं। मैं तो महज उन्हूं एक्सप्लेन करना है, वो भी तुहाडी असीस नाल तुहाडे साथ नाल, क्योंकि एकाग्रता तो बिना गल नहीं बनती। हजूर फुरमा रहे ने भोल तन पै मन वसै हेकै पादर जान। भाई इको ही पदरा रस्ता जिहड़ा है ना, ठेठ पंजाबी च गल करिए पदरा रस्ता सही रस्ता इको ही है। एक ते भोलापन एक निर्मल अदब। थोड़ा जिहा भोलापन और थोड़ा जिहा निर्मल अदब, इन्हां दोहां नूं थोड़ा थोड़ा गुरबाणी की लोह विच असीं समझ लईए कि भोलापन की परिभाषा की है। गुरमुखो ध्यान दिया जे, भोलापन और ना वाकफियत इन्हां च बहुत ज़्यादा फर्क है। गुरबाणी सानूं ना वाकफियत वाले पासे नहीं तोर रही। असी पता की करने हैं, असी वाकफी नहीं वधांदे, असी अपनी जनरल नॉलेज उहदा पसार नहीं करते और उन्हूं जोड़ लैंदे हां भोलेपन नाल। नहीं, भोलापन धारण करन दी सानू प्रेरणा है, सानू हुक्म है, पर ये बड़ा लाजमी है भी भोलापन असी समझिए। भोलापन आख दे किन्नू ने, भोलापन कहिंदे किन्नू ने। भोलापन जिस तरह छोटे जे बच्चे का सुभाव हुंदा है, की सुभाव हुंदा बच्चे का, बच्चा निर्वैर भी हुंदा है। देखो गुरबाणी विच बड़े बड़े पुज्जे हुए महापुरशां दी गल है, ये अज भोलेपन की गल है, क्योंकि भोले पाए मिले रघुराया। पर कहिंदे चतुराई ना चतर पुज पाई है, ये मन चंचला चतुराई किने ना पाया। ए चंचल मन एक गल चंगी तरह समझ लै, चालाकी नाल चतुराई नाल अज तक किसी नूं प्रभु की प्राप्ति नहीं हुई। गुरु अमरदास महाराज बख्शिश करते हैं, ये मन चंचला चतुराई किने ना पाया, चतुराई ना पाया किने, तू सुन मन मेरिया, ये माया मोहनी जिन एत भरम भुलाया, माया तो मोहनी तिने कीती जिन ठकौली पाया, कुर्बान किया तिसे विटों जिन मोह
मीठा लाया कह नानक मन प्यारे। महाराज अखीर च फिर उस गल नूं दरांदे ने ते कहिंदे ने चतराई किने ना पाया, चलाकी नाल नहीं मिलदा, भोले पाए मिले रघुराया। पर यह भोला पा कि इहनू थोड़ा जिहा समझ लईए, क्योंकि गुरबाणी दास अक्सर बेनती करदा हुंदा वी हसाण दा ते रवाण दा विशा नहीं। ठीक है, विद्वानां कोल कला है, वह कथा करते करते रवा भी देंदे ने, वह कथा करते करते हसा भी देंदे ने, तो ऐसा नहीं भी मेरा कोई उन्हां ते अटंकण है। पर मैनू जिहड़ी समझ आई, मेरा बड़ा दृढ़ निश्चा है भी यह हसाण रवाण दा विशा नहीं, यह समझण समझाण दा विशा है। यह बायोलॉजी का पीरियड है, यह कमिस्ट्री के पीरियड वर्गा है, यह फिजिक्स के पीरियड वर्गा है, यह मैथ के पीरियड वर्गा है। दिमाग नूं खुरचना पैंदा वरना गल नहीं बनती। हुण तक तो असीं यही समझते सन भी गुरुद्वारे गए, मत्था टेकिया, परिक्रमा कीतियां, तो सारा दिन लोगों को फकर नाल दसना जी जिन्ना चिर गुरुद्वारे ना ना जाइए असीं दुकान नहीं खोलते। कोई पूछे भी सारी उम्र तेनू गुरुद्वारे जा के मत्था टेक के दुकान खोल दे नू हो गया, ठगी छड़ी आ? ठगी उदन छड़ीनी सी जिदन गुरु की गोद च बह के गुरबाणी नू समझ दो। तेनू गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह कहिंदे हक पराया नानका वो सूर उस गाए गुरपीर हामा तां परे जा मुरदार ना खाए। वो गल उदन बनी सी जिदन तू शलोक नू समझ दो भी जे रत लगे कपड़े जामा होए पलीत जो रत पीवें मानसा तिन क्यों निर्मल चीत। अमूमन असी की करने हैं, तुहाडे वर्गे जिहड़े चौंकड़ियां मार के बहन वालियां दी तादाद हैगी है पर बहुत घट है। ज़्यादातर तादाद किन्हां दी है, लिस्ट बना लिआउने आ काली काली सामने खलो के, ते फिर असी बुड़ बुड़ करने आ पूरी लिस्ट जिहड़ी है सुना दिंदे आ वी महाराज नंबर बच्ची दे ज़्यादा आ जाण, बेटे नूं जॉब मिल जाए, घर दी थोड़ी ढिल्ली रहिंदी उह ठीक हो जाए। जिवें आर्डर मारी दे ना पंज सत भी मेरे को इन्ना टाइम नहीं, मैं दुकान खोलनी है, जाके ध्यान नाल सुन लै पांच सत गल्लां। बेटी दे नंबर चंगे होने चाहिए ने, बेटे नूं जॉब मिलनी चाहिए है, घर की तंदुरुस्त होनी चाहिए है, यह पांच सत काम तेनों मैं दस चलना, तो जे कल तक कर दिते तो ठीक है, नहीं तो कल आके फिर मैं तेरे नाल गल करना। साडा स्टाइल यह है, मैनू माफ़ कर दिया। असी गुरु नूं सुनाउण आउने आ, गुरु की सुन नहीं आउंदे। आए अपनी लिस्ट फहरिश्त पढ़ के सुनाई और जिवें इत्थे बिछू डंग मारदा 9 to 11 हो गए, नहीं। गुरमत गुरबाणी समझण समझाण दा विशा है, ये दिमाग नूं खुरचना पैंदा है, ये वेलड़ां दा विशा नहीं गा। हुण सच्चे पातशाह जिहड़ी बख्शिश कर रहे ने भोला पा, असीं आम तौर ते बई ना गुरबाणी दा बोध, ना इतिहास दा बोध, ना कुछ सिखणा ना सिखाणा, गुरबाणी दीआं पंक्तियां दा आसरा लै के ते बरी हो जाणा भी नहीं जी महाराज भी कहिंदे ने भोले पाए मिले रघुराया। नहीं, महाराज कहिंदे ने, पर भोला पाओ गुरबाणी विच्चों ही लभना भी भोला पा किनू कहिंदे ने। बड़े बड़े महापुरशां दी बाणी गुरु ग्रंथ साहिब निरूपण है, पर जदों नाम जपण दी गल आई, भोला पा नूं मैं समझण लई बेनती कर रहा, जदों नाम जपण दी गल आई ते हजूर ने यह नहीं कहा भी जिवें कबीर साहब ने जपया उवें जपो, कबीर साहब ने यह नहीं कहा भी जिवें मैं जपना उवें जपो, जिवें नामदेव ने जपया सी उवें जपो। किसे होर महापुरश दा नां नहीं लिया, छोटे छोटे दो बच्चियां दा नां लिया ते कहन लगे राम जपो जी ऐसे ऐसे, ध्रुव प्रहलाद जप्यो हर जैसे। पड़चोल करिए भी ध्रुव वांगू क्यों किया, प्रहलाद वांगू क्यों किया, जेडे मिच्योर सन बजुर्ग सन, गुरु अमरदास ने भी जपया, उन्होंने वांगू क्यों नहीं किया, प्रवान ते सारे चढ़े। तो उहदा एक कारण है, बच्चा नरवैर है, सेंस की है, नाम जपना है ते अंदरों ध्रुव वांगू हो के, अंदरों प्रहलाद वांगू हो के निरवैरता है। कहिंदे ने भी प्रहलाद नूं आवाज़ आई जदों बंदगी कायम दायम हो गई ना, भी प्रहलाद कुछ मंग, ते कहिंदे ने छोटे जे आरबला च भगत कहन लगे निरंकार जी मेरा पिता तुहाडी होंद तो मुनकर है, बड़िया बड़े गुनाह उन्हें किए ने, पर मैं सुख माणा, मैं मान माणा, तो मेरे पिता का अनादर होवे, मेरे पिता की मुक्ति ना होवे, तो फिर मेरे नाम जपण का की फायदा है, कृपा करो मेरे पिता नूं बख्श दिओ, बस मेरी यही मांग है। फिर बाणी च तुसीं पढ़दे हो, बाहरों तो गल सिख नूं अपील नहीं करती, भगत जना के एक ही कुल उधारे, एक ही कुल
21 21 कुल्लां उधर गईयां, जिहड़ा जान लैण ते तुलिया संडा मरका जाए पुकारे पढ़े नाही हम ही पचहारे राम कहे करताल बजावे चटिया सबे बिगारे राम नामा जपबो करे हिरदय हर जी को सिमरन तरे बसदा बस कीनी सब राजे बिनती करे पटराणी पूत प्रहलाद कया नि माने तिन तो औरे ठानी दुष्ट दुष्ट सभा मिल मंत्र उपाया कर सै औद कनेरी गिर तर जल ज्वाला पैरा ख्यो राजा राम माया फेरी काढ़ खड़ काल पै कोप्यो में बताओ जो तो राख है पीत पतंबर त्रिपवन तनी थथाम मेहर पाख है हर नाकश जे नख है बदारियो सुर नर की सनाथा कह नाम दियो हम नरहर त्यावे राम अपै पदार किन्ने वार किते पहला संडा ते मरका अध्यापकों की ड्यूटी लाई उन्हें सरेंडर कर दिता साढ़े आखे नहीं है हरनाकश हरनाकश जपदा फिर माँ नूं कहा माँ ने भी आख्या भी तेरे प्यो ने सारी धरती वस च कर ली है पुत्र मन जा नहीं तो मरवा देगा पुत्र नहीं मनिया फिर दुष्ट सभा कट्ठी की हंगामी मीटिंग हुई उन्हें पहाड़ों तो धक्के दिते दरख्तों तो डिगया अग च साड़न की कोशिश की पानी च डोब के मारन की कोशिश की भगत जी फिर भी बचे तो फिर एक दिन आप तलवार धू के म्यान चो तो कह लगा साध अपने परमात्मा मैं देखना तेन किवें बचाता है परमात्मा ने फिर भी बचाया इन्ने वार किते ते जदों सारी भगती प्रवान हुई प्रहलाद कुछ मंग कह लगे मेरे प्यो नूं बख्श दे आखो सतनाम श्री इनू कहिंदे ने निरवैर जब तारे को बैरी मीत तब लग नेचल नाही चीत एक गल समझ लैनी जदों तक साडे अंदर किसी के प्रति नफरत है कीना है ईरख है ये मेरा दुश्मन है अंदर भाव बनिया रहिंदा मैनू खिमा कर देना उदों तक सिमरन शुरू नहीं हो सकता बड़ी वड्डी उच्ची अवस्था सिमरन करन वास्ते बुरे दा भला कर यह अवस्था धारण करनी है बड़ी औखी कहना बड़ा आसान है पर उदों तक ए बी सी भी शुरू नहीं हो सकती जदों तक अंदरों ये वैर भाव नहीं कढ़िया कहिंदे ना काहे को कीजे ध्यान जपन्ना जब ते शुद्ध नहीं मन अपना मन ने जपना है ना मन शुद्ध नहीं उहदे च वैर पावे ते जिहदे च वैर पावे हजूर ऐलानिया कह रहे ने उह सिमरन नहीं कर सकता इस वास्ते हजूर ने भोलेपन दे उत्ते जोर दिता बच्चा थोड़ा भोला है किड्डा भोला है किड्डा पाक साफ है असी ते छोटे छोटे बच्चों अपने वर्गे बना दिता ने साडी बड़ी वड्डी भोल है महाराज एक थां बाणी च कहिंदे ने जैसी उपजी पेड़ ते जो तैसी निभ है ओड़ हीरा किसका बापुरा पूजे ना रतन करोड़ जिवें ना सानू रब ने बना के कल्या जे आलियों दुआलियों जिन्हों असी सिक्ख्या कहने वह गलत सिक्ख्या तो बचे रहिए उमें भी बचे रहिए तो करोड़ों का मनुख पर असी चंगा सिखाने के नाते मंदा सिखाने ये गल नहीं करनी साडा दुश्मन है इन्हें साडा नुकसान किया ए गल करनी है ये नहीं कर छोटे छोटे बच्चों असी वैर भाव सिखाने और फलस्वरूप कई बार बच्चे की आरबला छोटी होंगी है वो कर्म मच्योर व्यक्तियों वाले होंगे ने बचपना असं वो को खो लें वरना बच्चा निरवैर तुसी देखिया बच्चे लड़दे ते नौबत मापियां तक आ जाती ते फिर असी देखने अगले रोज़ वो बच्चे फिर कट्ठे खेड रहे साडा किसी नाल मन मुटाव हो जाए तो दहाके लंघ जाते कहिंदे इहदे नाल कलाम नहीं करने इहने मेरी इनसल्ट कीती है असी अंदर वैर दी गंढ बना लैंदे आ बच्चे गंढ नहीं बनांदे बच्चे भुल जांदे ने मैनू जदों जदों भोलेपन की गल सामने आवे बलगण साहब की वो कविता जिदा जिक्र गुरद्वारा श्री गुरु सिंह सभा बैंकोंग थाईलैंड दे हैड ग्रंथी गुरमुख प्यारे ज्ञानी अर्जन सिंह उन्हों ने एको जप एको साला जो श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी ने किताब प्रिंट करवाई है उहदे विच जिहड़ा उन्होंने भोले पा दे उत्ते टॉपिक लिखिया उहदे विच बलगण साहब की जिहड़ी कविता निरूपण की है वो आप मुहारे मेरी जीभ की नोक के उत्ते कविता उन्हां दी नचण लग पैंदी है वो कहिंदे दो बच्चे एक का ना भीरा एक का ना तीरा भोलापन उहनूं मैं एक्सप्लेन कर रहा भोल धन पए मन वसै हेकै पादर जान इको राह ही रब नूं मिलन दा भी भोला पा धारण कर लै और वाहगुरु का निर्मल अदब हिरदे च वसा लै बलगण साहब कहिंदे ने भी दो बच्चे भीरा ते तीरा गली च खेडदे खेडदे किसी वजह कारण लड़ पए तीरा थोड़ा डाढ़ा सी भीरा उहदे नालों थोड़ा जिहा लिस्सा सी
ਤੇ ਧੀਰੇ ਨੇ ਵੀਰੇ ਨੂੰ ਥਾਪੜ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਥਾਪੜਿਆ ਤੇ ਬੱਚਾ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਜਾ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਧੀਰੇ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਹੁਣ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਝਿੜਕੇ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਰੇ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈ। ਔਰ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਬਚਾਵ ਤੇ ਧੀਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਆ ਗਈ। ਵੀਰਾ ਤੇ ਧੀਰਾ ਵੀ ਗਲੀ 'ਚ ਖੜੇ ਨੇ ਤੇ ਦੋਵਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਵੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਆਂ। ਭੋਲਾ ਪਾ ਗੋਬਿੰਦ ਮਲਾਵੇ। ਹੁਣ ਸ਼ਬਦੀ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਕਹੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਸੂਰ ਹੈ, ਉਹ ਕਹੇ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਦਾ। ਔਰ ਸ਼ਬਦੀ ਜੰਗ ਇਹਨਾਂ ਸਿਆਣੀਆਂ ਬਿਆਣੀਆਂ ਦਾ ਹੱਥੋਂ ਪਾਈ ਤੇ ਉੱਤਰ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਕੇਸ ਪਕੜ ਲਏ, ਕੱਪੜੇ ਪਾੜਨ ਤੇ ਉਤਾਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਸਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਛਡਾਈਆਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਲੜਕਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਮੁੰਡਾ ਲੱਭਣ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਚਿਰ ਨੂੰ ਛਡਾਈਆਂ ਤੇ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਬੱਚੇ ਲੰਬੇ ਚੌੜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਫਿਰ ਭੱਜੇ ਹੋਣ ਛੂਟਾਂ ਲਾ ਕੇ। ਵੀਰੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਾਂਹ ਧੀਰੇ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਪਾਈ ਤੇ ਧੀਰੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਾਂਹ ਵੀਰੇ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਪਾਈ ਆਈ। ਉਹ ਖਫਾ ਹੋ ਗਈਆਂ ਲੜ ਲੜ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਲੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਵੇਂ ਪਲਕ ਝਲਕ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਲਿਖਦੇ ਵੀਰੇ ਨੂੰ ਧੀਰੇ ਮਾਰਿਆ, ਮਾਂ ਉਹਦੀ ਉਹਨੂੰ ਤਾੜਿਆ, ਉਹਨ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਗਾਲਾਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਫਿਰ ਵਸਿਆ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀਆਂ ਗੁੱਤਾਂ ਪੁੱਟੀਆਂ ਵੀਰੇ ਤੇ ਧੀਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ। ਲੜ ਭਿੜ ਕੇ ਜਦੋਂ ਹਟੀਆਂ, ਵੀਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਵੀਰਾ ਲੱਭੇ, ਧੀਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਧੀਰਾ ਲੱਭੇ। ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਹੱਸਦੇ, ਦਿਲ ਦੀ ਸਫਾਈ ਦੱਸਦੇ, ਲੜ ਭਿੜ ਕੇ ਇੱਕੋ ਹੋ ਗਏ। ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਝਾਟੇ ਖੋ ਲਏ, ਉਹ ਤੇ ਲੜ ਭਿੜ ਕੇ ਪਲਕ ਝਲਕ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਗੰਢ ਦੇ ਲਈ। ਤੂੰ ਸ਼ਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾੜੇ ਨੇ। ਤੋ ਬੱਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਗੁਣ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਨਿਰਵੈਰਤਾ ਦਾ ਗੁਣ। ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਅੰਦਰ ਵੈਰ ਦੀ ਪੱਕੀ ਗੰਢ ਨਹੀਂ ਬੰਨਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਗੁਣ ਲਏ, ਤੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਈ ਗਈ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰ, ਪੱਕੀ ਵੈਰ ਦੀ ਗੰਢ ਅੰਦਰ ਨਾ ਬੰਨਿਆ ਕਰ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਰਾਇਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੋਸਤ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਸਮਝੇਗਾ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਚਿੱਤ ਨੇਚਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਚਿੱਤ ਨੇਚਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਸਿਮਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਲਈ ਨਿਰਵੈਰ ਹੋ ਜਾ। ਜਿਹੜਾ ਨਿਰਵੈਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਹੀ ਨਿਰਭਉ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੈਰ ਨੇ, ਉਹ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਹਥਿਆਰ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੈਰ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੇਸਰੋ ਸਮਾਨ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਰ ਕੇ ਕੀ ਲੈਣਾ। ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਨਿਰਵੈਰ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਨਿਰਭਉ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਵੈਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਭੈ ਭੀਤ ਕਰਦਾ, ਹਾਏ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਰ ਨਾ ਜਾਏ। ਔਰ ਨਿਰਵੈਰਤਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੜਾ ਪੱਧਰਾ ਰਸਤਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਤੁਰਿਆ ਜਾ, ਹੁਸ਼ਿਆਰੀਆਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਮਨ ਤੂੰ ਮਤ ਮਾਣ ਕਰੈ ਜੇ ਹੋਂ ਕਿਛ ਜਾਣਦਾ, ਸਗੋਂ ਗੁਰਮੁਖ ਨਮਾਣਾ ਹੋ। ਭੋਲਾ ਭਾ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਾਵੇ। ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੂਜਾ ਇਹ ਗੁਣ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਿਰਮਲ